एक साधु ट्रेन से सोने की मूर्तियां लेकर जा रहा होता है। रास्ते में वो बोतल का बचा हुआ पानी रेतीले मैदान में फेंक देता है। उसी समय दूर से एक कमजोर भूखा प्यासा ऊंट का बच्चा लड़खड़ाता हुआ आता है। बोतल देखकर वो सूंघता है, लेकिन पानी नहीं मिलता। तभी साधु की नजर उस पर पड़ती है। वो ट्रेन से उतरकर ऊंट के बच्चे को प्यार से पानी पिलाता है और वहीं एक बीज बोकर उस पर पानी डाल देता है। चमत्कार से रातों रात एक हरा पेड़ उगाता है, जिस पर मीठे फल लगते हैं। ऊंट का बच्चा पेट भरकर खाता है, पर फिर भी उदास रहता है, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।